Hey guys, welcome back to another vlog। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं आयुष व्लॉग्स यूट्यूब चैनल। तो बारिश का सीजन स्टार्ट हो चुका है और हम आए। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. तो भाई आप मेरे पीछे का व्यू देख सकते हो कि कुछ किस प्रकार का है और ये पता नहीं कहाँ से पानी आ रहा है। नीचे देखना पहले, नीचे तो बस अभी नहावे हो चुका है, चलते हैं पीछे वाली जगह पे और फिर मिलते हैं। तो इधर बहुत अच्छा व्यू है, रास्ता भी ठीक है पर रास्ते में बीच बीच में कीचड़ और पानी आ रहा है जैसे कि ये पानी इधर। व्यू चेक मारो भाई एक बार। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never. वीडियो को मैं इधर ही एंड करता हूँ। आई होप आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा। तो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में जो बेल आइकन आता है उसको ऑल पे सेलेक्ट कर देना। मिलता है नए बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।